السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وعلى أصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. معزز ناظرين ومعزز سامعين وسامعات ومشاهدات، جیسا کہ آپ لوگوں سے کہا گیا تھا کہ انشاءاللہ بدھ کے دن جو کلاس ہوگی وہ سوال و جواب کے لیے ہوگی، تو آج کا ہمارا جو پروگرام ہے وہ سوال و جواب کا پروگرام ہے. اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ آپ لوگ جو مرد حضرات ہیں جن کو سوال کرنا ہے وہ اپنا ہاتھ اٹھائیں گے، اور ہمارے جو میزبان ہیں ہوسٹ ہیں وہ ان کے مائک کو کھولیں گے اور وہ سوال کریں گے اور ہم اس کا جواب دیں گے. جو خواتین ہیں وہ سوالات لکھ کر کے بھیج دیں، اور وہ ہمارے جو ہوسٹ اور میزبان ہیں وہ سوال پڑھ کر کے ہمیں سنائیں گے، تو ہم انشاءاللہ ان کے سوالوں کے جوابات دیں گے. آپ لوگوں کے سوالوں کے جوابات دینے سے پہلے کچھ سوالات میرے پاس آئے ہیں، اور عام طور پر یہ سوالات کیے جاتے ہیں، تو اس کا جواب دے کر کے اختصار کے ساتھ آپ لوگوں کو ہم موقع دیں گے. پہلا سوال یہ ہے کہ انسان جب حج تمتع یا حج قران کرتا ہے تو میاں بیوی ہیں تو کیا دونوں کو قربانی کرنا ضروری ہوگا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ دونوں کو قربانی کرنا ضروری ہوگا، کیونکہ اس قربانی کا تعلق ہر فرد سے ہے. جو بھی حج تمتع کرے گا، حج قران کرے گا، چاہے ایک ہی گھر کے کئی لوگ ہیں، لوگ ہوں، میاں بیوی ہوں، ان کی بیٹیاں ہیں، ان کے بیٹے ہیں، بھائی بہن ہیں، جو بھی ہیں، سب کو، جو بھی حج قران یا حج تمتع کا ارادہ کرے گا سب کو قربانی کرنی ہوگی. دوسرا سوال یہ ہے کہ حج تمتع اور قران کرنے والے کیا اپنے گھر میں بھی قربانی کریں گے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر ان کے پاس استطاعت ہے کہ گھر کے اندر بھی قربانی کر سکتے ہیں تو وہاں بھی کریں، اور اگر نہیں ہے تو پھر وہ چیز ان سے معاف ہو جائے گی اور حج تمتع اور حج قران میں قربانی ان کے لیے ضروری ہوگی. تیسرا سوال یہ ہے کہ جو لوگ حج تمتع کرتے ہیں وہ جا کر کے بال کٹاتے ہیں، جبکہ ذی‌الحجہ کی 10 تاریخ شروع کے پہلی تاریخ سے لے کر کے 10 تاریخ تک قربانی کرنے والوں کے لیے بال کٹانا یہ منع کیا گیا ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو حج پر نہیں جا رہے ہیں. جو حج تمتع کا ارادہ کرتا ہے اس کے لیے یہ ہے، اسے عمرہ کرنا ہے، جب عمرہ کرے گا تو بال کٹانا ہوگا اس کو، لہذا یہ آدمی یا تمتع کرنے والے لوگ اس حکم سے مستثنا ہیں. تیسرا سوال یہ ہے کہ کیا مرد پر ضروری ہے کہ وہ اپنی عورت کو حج کرائے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ نہیں، اس پر ضروری نہیں ہے. اگر مرد اپنی بیوی کو حج کراتا ہے تو مرد کا احسان ہے، عورتوں کو اپنے مردوں کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ جنہوں نے اپنی عورتوں کو حج کرایا، ان پر حج کرانا واجب اور ضروری نہیں ہے. اس طریقے سے ایک سوال ہے کہ جو حج تمتع کرنے والا ہے وہ 8 تاریخ کو احرام کہاں سے باندھے گا، مکہ سے یا منا سے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ وہ 8 تاریخ کو جہاں ہوگا وہاں سے احرام باندھے گا. اگر وہ مکے میں ہے، ہوٹل میں ہے، وہاں سے احرام باندھے گا. اگر 8 تاریخ کو وہ منا پہنچ گیا ہے تو پھر منا میں جا کر کے احرام باندھے گا. ایسے ایک سوال یہ بھی ہے کہ کیا حج تمتع کرنے والے کے لیے ضروری ہے کہ حج تمتع، عمرہ، اور دوسری بار جب وہ حج کا احرام باندھے گا، یعنی پہلے اس نے عمرہ کر لیا اب اس کو حج کا احرام باندھنا ہے، تو کیا اس کے اندر غسل کرنا ضروری ہوگا اس کے لیے عمرے کا احرام، حج کا احرام باندھنے کے لیے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ غسل کرنا ضروری نہیں ہے، نہ پہلی بار ضروری تھا نہ دوسری بار ضروری ہوگا. میقات پر غسل کرنا سنت ہے، تو احرام باندھنے کے لیے جو غسل ہوتا ہے وہ سنت ہے، وہ ضروری نہیں ہے. ایسے یہ بھی سوال کیا جاتا ہے کہ حج تمتع کرنے والا جو بندہ ہے اور جو عمرے حج کا جب احرام باندھے گا تو کتنا فاصلہ ہونا چاہیے؟ کیا عمرہ کرنے کے فوری بعد وہ احرام باندھ سکتا ہے حج کا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ وہ فوراً حج کا احرام باندھ سکتا ہے. اگر اس کے پاس وقت نہیں ہے تو فوراً احرام باندھ لے، حتیٰ کہ 8 تاریخ کو بھی انسان حج تمتع کا عمرہ کر سکتا ہے، عمرہ کرنے کے بعد فوراً حج کا احرام باندھ لے اور سیدھے منا چلا جائے اگر ٹائم ہے، ورنہ سیدھے پھر وہ عرفات چلا جائے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اگرچہ منا جاننا اس کے لیے سنت ہے، واجب نہیں ہے، جی ہاں. اور تو لہذا کوئی اس کے اندر فرق ہونا یہ ضروری نہیں کہ اس کے لیے یہ فرق، یعنی اتنا وقت ہونا چاہیے حج عمرہ کرنے اور حج کے احرام باندھنے میں. آپ اسی احرام کے کپڑے میں آپ جو ہے حج کا احرام باندھ سکتے ہیں، کیونکہ میں نے اس سے پہلے بتایا ہے کہ احرام کپڑے کا نام نہیں، احرام کنڈیشن اور حالت کا نام. لہذا آپ نے عمرہ کر لیا
अब आपके पास अगर वक्त नहीं है कि गुस्ल करें, एहराम का कपड़ा चेंज करें, उसी कपड़े में फौरन 10 मिनट के बाद या चंद मिनटों के बाद आप लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन कह लीजिए, आपका हज तमत्तो हो जाएगा। ऐसे एक सवाल है कि एहराम बांधते वक्त कुछ लोग बाल की सफाई करते हैं, नाखून काटते हैं, तो क्या जरूरी है? इसका जवाब यह है कि बिल्कुल जरूरी नहीं है। जी हाँ, बिल्कुल जरूरी नहीं है। क्या एहराम बांधने से पहले, गुस्ल करने से पहले आप अपने बाल की सफाई करें, नाखून काटें, ये कोई जरूरी नहीं है। और इंसान अगर पहले अपना सफाई कर लिया उसके लिए अच्छी बात है, अच्छी बात उसके लिए, नहीं कि एहराम बांधते वक्त आपके लिए सारी चीजें करना जरूरी है। ऐसी कोई हदीस नहीं आती है कि इंसान अपने बाल को साफ करे जब एहराम बांधे। जी हाँ, गुस्ल करने का है, लिहाजा इंसान गुस्ल करेगा, बाल की सफाई इंसान पहले कर ले उमरा पर जाने से पहले, हज पर जाने से पहले। ये चंद सवाल आमतौर से होते हैं, इसलिए जो है अब माइक सवाल के लिए आप लोगों को मौका दिया जा रहा है। बस शर्त यह है कि जो लोग उमरा करने, हज करने जा रहे हैं, वही लोग सवाल करें और सवाल जो है मुख्तसर करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को सवाल करने का मौका मिल पाए। जी फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। जो हज की तमत्तु और या इफ़राद या जो किरान जो नियत है, हम लोग कहाँ से करना चाहिए? ये मीकात से? जी आप लोग मीकात से करेंगे। जब आप यहाँ पर जाएंगे मीकात पर, मान लीजिए ताइफ गए या मदीना गए, तो वहां पर आपको जब आप गुस्ल करेंगे तो वहां पर आप नियत करेंगे इहराम बांधेंगे। अगर तमत्तु की नियत है तो लब्बैक अल्लाहुम्मा उमरतन कहेंगे, और अगर किरान की नियत है तो लब्बैक अल्लाहुम्मा उमरतन व हज्जन कहेंगे, और अगर हज इफराद की नियत है सिर्फ लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन कहेंगे मीकात पर। और जब तमत्तु वाले, जब उनका उम्रा हो जाएगा, फिर वो जहां है वहीं से अपना हज का एहराम बांध लेंगे। मक्के में है तो मक्के से कहेंगे लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन, मीना में पहुंच गए तो मीना में कहेंगे लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन। और जो किरान करने वाले हैं या इफराद करने वाले हैं, चूंकि वो एहराम की हालत ही में रहेंगे, एहराम की हालत ही में रहेंगे वो, इसलिए उनको दोबारा एहराम बांधना नहीं होगा। उनका एहराम कब खुलेगा? ज़िलहिज्जा की 10 तारीख को उनका एहराम खुलेगा। जी जी सवाल कीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम बरकातहू। हजरत साहब, दो सवाल है मेरे। एक तो मेरे एक अजीज दोस्त हैं, वो मक्का में होते हैं, काम करते हैं, तो उनसे पता चला है कि इस दफा जो हज गवर्नमेंट है, मतलब जो वजारत हज है, उन्होंने इस दफा तमत्तु हज पर पाबंदी लगाई है। जी दूसरा सवाल क्या है? दूसरा ये कि दो सूरतें हैं। एक आपने बताया कि जो मतलब सुन्नत तो नहीं, आपने जो कहा कि नाखून या बाल वगैरह जो साफ करनी है, शेव वगैरह करनी है, वो हम पहली ज़िलहज को करें या वो हम सात ज़िलहज को भी कर सकते हैं? आपके जो पहला सवाल है कि गवर्नमेंट ने मिसाल हज तमत्तु पर पाबंदी लगा दी है, अगर ये खबर सही है तो इसमें कोई ताज्जुब यानी मतलब कोई गलत बात नहीं है, इसलिए कि आपकी आसानी के लिए, आपकी जान की हिफाजत के लिए उन्होंने ऐसा किया है। क्योंकि हज तीन तरह का होता है, हज तमत्तु, हज किरान और हज इफराद। तीनों में से कोई भी आप कर लेंगे आपका हज अदा हो जाएगा। हज तमत्तु करना आपके लिए जरूरी नहीं है, अगरचे अफजल हज है, लेकिन कोरोना की वजह से अगर उन्होंने ऐसा किया है तो वो उसमें हक बजानिब है, इसमें कोई ऐसा मसला नहीं है। इसलिए मैंने कहा था, फिर कह रहा हूँ कि आप लोग हज ऑपरेटर से हतमी खबर मालूम करें, नंबर एक। नंबर दो, जब आप लोग यहाँ से जाएं तो हज किरान का एहराम बांधे, हज किरान का लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन व उमरतन, या लब्बैक अल्लाहुम्मा उमरतन व हज्जन, हज किरान का एहराम बांध लें आप। वहां जाने के बाद अगर आपको मौका मिल गया तमत्तो करने का, इजाजत मिल गई, तो आप अपने एहराम को, किरान के एहराम को, नियत को आप तमत्तो में तब्दील कर दें, जैसे सहाबा इकराम ने किया था। उन्होंने किरान का एहराम बांधा था, लेकिन जब मक्का पहुंचे तो उन्होंने तब्दील कर दिया और उमरा कर लिया मुकम्मल, फिर ज़िलहिज्जा की 8 तारीख को उन्होंने एहराम बांधा। तो इसलिए अगर आपको मौका मिल जाएगा तो आप ऐसा कर लें, और अगर मौका नहीं मिलेगा तो फिर आप हज किरान कर लें, कोई हर्ज की बात नहीं है। ये भी जायज, ये भी हमारे नबी की सुन्नत है, और हमारे नबी ने हज किरान ही किया था, लिहाजा इसमें कोई बात नहीं है। तीन तरह का हज होता, कोई भी आप हज कर लेंगे आपका हज अदा हो जाएगा। बात समझ आई? अगर आप हज तमत्तु की नियत करेंगे तो ऐसी सूरत में हज किरान करना आपके लिए फिर नामुमकिन हो जाएगा, क्योंकि हज तमत्तु अफजल है, ऊंचे से नीचे नहीं आ सकते आप,
नीचे से आप ऊपर जा सकते हैं। इसलिए जो लोग हमारी बात सुन रहे हैं उन सबको और जहां तक हमारी बात पहुंच सकती है उन सब से मैं यही कहूंगा और मेरी बात पहुंचाइए लोगों तक कि वो हज किरान का एहराम बांधें। वहां जाने के बाद अगर उनको मौका मिल जाता है तो फिर उमरे में उसको तब्दील कर दे, उमरा कर लें, और अगर मौका नहीं मिलता है तो उनका हज किरान रहेगा। दूसरा जो आपने सवाल किया है कि 7 तारीख को बाल की सफाई वगैरह करना, तो मैंने कहा कि भाई पहले कर लीजिए आप, दिलीजा की 1 तारीख से पहले कर लीजिए आप। उम्रे में बाल कटाना ये आपके लिए जरूरी है, लेकिन सफाई 7 तारीख करना आपके लिए जरूरी नहीं है, इसलिए पहले आप कर लीजिए। ठीक है, आप जो है पहले इन तमाम चीजों की सफाई से फारिग हो जाए, नाखून वगैरह है और बाल की सफाई है, और शेव से मुराद अगर दाढ़ी वगैरह है तो दाढ़ी मूडना हराम हमेशा के लिए, कभी दाढ़ी का मूडना जायज नहीं है। अलबत्ता जो नीचे के बाल है, बगल के बाल है, आप उनको सफाई कर लें उम्रे पर या हज पर जाने से पहले। ये जरूरी नहीं कि आप उसी दिन जा करके करें, और अगर ये समझते हैं कि उस दिन करना हमारे लिए जरूरी है तो ये बात सही नहीं है। गुस्ल करना जरूरी नहीं है तो बाल की सफाई करना कैसे आपके लिए जरूरी होगा। जी जी सवाल कीजिए भाई, सवाल कीजिए आप लोग, टाइम गुजरता जा रहा है। सलाम अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व बरकातुहू। जी अफरोज भाई, आप मैं आपको अनम्यूट के लिए क्या आप अनम्यूट कर सकते हैं, आप सवाल कर सकते हैं अफरोज भाई। जी शेख साहब सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शेख साहब, मुझे एक चीज़ पूछना था, अगर कोई आदमी अगर किसी और के नाम पे अगर हज बदल कर रहा है, मतलब किसी और के नाम पे हज कर रहा है, तो उसको भी नियत यही करनी है या कुछ और भी उसको बोलना है इसमें? जी अच्छा सवाल है आपका। अगर कोई आदमी किसी और की तरफ से हज कर रहा है उसको हज बदल कहते हैं। उसका तरीक़ेकार ये है कि अगर आपने पहले अपना हज कर लिया है तो आप दूसरी की तरफ से हज बदल कर सकते हैं, और जब आप मीकात पर पहुंचे तो मीकात पर जब आप एहराम बांधेंगे तो वही कहेंगे, उनका नाम लेंगे आप। अगर हज तमत्तो कर रहे हैं तो उमरे के एहराम बांधें तो कहेंगे लब्बैक अल्लाहुम्मा उमरतन अन खालिद। मान लीजिए आप खालिद की तरफ से उमरा कर रहे हैं, या अपने माँ की तरफ से कर रहे हैं, या अपने वालिद की तरफ से कर रहे हैं, तो कहेंगे लब्बैक अल्लाहुम्मा उमरतन अन अभी या अन उम्मी, मेरी माँ की तरफ से मैं उमरे के एहराम बांध रहा हूँ, अपने वालिद साहब की तरफ से बांध रहा हूँ, खाला की तरफ से बांध रहा हूँ। तो अगर माँ बाप है तो नाम नहीं लिया जाएगा, और अगर कोई आम आदमी है तो उनका आप नाम लेंगे। और अगर आप नहीं कह सकते हैं, आपके दिल के अंदर है कि मैं हज बदल कर रहा हूँ, तो आप अपनी जुबान में कह दें, कोई हर्ज की बात नहीं है। फिर उसके बाद आपको कहीं और कहने की और नाम लेने की जरूरत नहीं है, आपको भी सवाब मिलेगा और जिनकी तरफ से करेंगे उनको भी सवाब मिलेगा, यानी तवाफ करते वक्त, सही करते वक्त, फिर आपको कहने की जरूरत नहीं है। ऐसे जिलिजा जब आप अगर हज तमत्तो कर रहे हैं, आपने उमरा कर लिया, फिर आप जब दोबारा एहराम बांधेंगे हज का, जब एहराम बांधेंगे तो फिर कहेंगे लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन अन अभी, अल्लाह ताला मैं अपने वालिद साहब की तरफ से हज का एहराम बांध रहा हूँ। फिर सारे आप अमाल करेंगे जो दीगर हुज्जाज इकराम करेंगे। अब आपको हर अमल करने के लिए उनका नाम लेने की जरूरत नहीं है। जब आपने हज का एहराम बांध लिया उनकी तरफ से, तो हज का सारा अमल उनकी तरफ से होगा, आपको अज्र मिलेगा, उनको भी अज्र मिलेगा। ठीक है, और अगर हज करार करना चाहते हैं, ये कहेंगे लब्बैक अल्लाहुम्मा उमरतन व हज्जन अन अभी, मेरे वालिद की तरफ से इकरार की नीयत है मेरी, तो फिर सारे आमाल करेंगे। अगर हज इफराद है तो लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन अन अभी, अल्लाह ताला मेरे वालिद की तरफ से हज का एहराम बांध रहा हूँ, फिर तवाफ कीजिए, सारे आमाल कीजिए, और कहीं पर दोबारा उनको नाम लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पूरा हज उन्हीं के खाते में जाएगा। आपको भी सलाम मिलेगा, आप मेहनत कर रहे हैं, पैसा लगा रहे हैं, लेकिन उनको भी सवाब मिलेगा। ये दीन इस्लाम की आसानियों में से एक आसानी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मरने के बाद भी कुछ आमाल का दरवाजा खोल रखा है कि अगर आप करेंगे तो उनका सवाब मुर्दों को पहुंचेगा, उन्हीं में से एक हज भी है। जी शेख साहब, मेरा दूसरा सवाल ये था, जो हम अरफात के बाद, जब हम सूरज ढलने के बाद जब हम मुजदलफा पहुंचते हैं, तो कितनी देर रुकना वहां पे अफजल है, कि फजर तक रुकना है, या अगर हम 2 घंटे या 3 घंटे रुक के फिर वहाँ से अपने कैंप चले जाएं मीना,
तो ये इसके बारे में थोड़ा सा बता दीजिए। अरफात में तो सूरज गुरूब होने तक रहना जरूरी है, अरफात में, अरफात में सूरज के गुरूब होने तक रहना जरूरी है, वरना दम देना पड़ेगा। ठीक है। और मुज़दलिफा में रात का अक्सर हिस्सा गुजारना, जैसे रात बताया था मैंने कि अगर 10 घंटे की रात है तो आप अगर वहां 6 या 7 घंटा रहते हैं तो आपका अदा हो जाएगा। रात का अक्सर हिस्सा गुजारना जरूरी है वहां पर मुज़दलिफा के अंदर। और बेहतर यह है कि आप फजर की नमाज पढ़ करके वहां से निकलें, लेकिन अगर वो लोग कहें कि नहीं पहले निकलना है और रात का अक्सर हिस्सा गुजर गया तो आप निकल सकते हैं, आपके हज पर इंशाल्लाह कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सुन्नत और अफजल यह है कि पूरी रात आप वहां रहें और फजर की नमाज पढ़ने के बाद जब उजाला हो जाए तब आप वहां से निकलें, लेकिन रात का अक्सर हिस्सा गुजारना आपके लिए जरूरी है मुज़दलिफा में जी। जबकि अरफात में मगरिब तक यानी सूरज के गुरूब होने तक रहना जरूरी है। आप जब पहुंचेंगे, यानी ऐसा नहीं कि आप जोहर के बाद से लेकर के आपको असर तक यानी मगरिब तक रहना है, अगर आप जोहर के बाद पहुंच रहे हैं, असर के बाद पहुंच रहे हैं, वहां पर पहुंचना रुकन है, लेकिन मगरिब तक रहना वहां पर आपके लिए जरूरी अरफात के अंदर जी। जी फरमाइए जी। यूसुफ साहब सवाल कर सकते हैं आप। यूसुफ भाई मैंने अनम्यूट अनम्यूट आप खुद कर लें अपने पास से। मेरा एक सवाल है, मैं यहाँ पे जिलहज 5 को जा रहा हूँ जिद्दा के लिए, क्योंकि मेरी फ्लाइट मिली है 5 की, तो मैं 5 को जा रहा हूँ, तो क्या मैं अहराम यहाँ से पहन के जाऊँ और 2 दिन अहराम में रहूँ, इसकी क्या सूरत बनती है? जी, जी। कोई और दूसरा कोई ऑप्शन है मेरे लिए? हाँ बिल्कुल, आपके लिए 3 ऑप्शन है। पहला ऑप्शन तो ये है कि आप अहराम बांध करके जाए और अहराम की हालत में रहें, पहला ऑप्शन है ये। और दूसरा ऑप्शन ये है कि आप अहराम की हालत में ना जाएं, जब 7 तारीख को आपको मक्का जाना हो तो आप जाएं, क्या नाम है, ताइफ सैले कबीर, जिसका नाम कबूल मनाजिल है, सैले कबीर कहते हैं ताइफ के अंदर, वहां जाइए और वहां से अहराम बांध करके फिर आप मक्का जाइए और जाकर के आप फिर अपने सारे आमाल कीजिए। 2 ऑप्शन आपके पास है गोया की। पहला ऑप्शन कि आप अहराम की हालत में जाएं लेकिन आपको अहराम की पाबंदी करनी पड़ेगी, और दूसरा ऑप्शन ये है कि आप अहराम की हालत में ना जाएं, सीधे यहाँ से चले जाएं और फिर ज़िलहिज्जा की 7 तारीख को ताइफ जाएं, उसके बाद फिर आप जो वहां से अहराम बांध करके जाएं। मेहरबानी होगी अगर आप इसकी वजाहत फरमाएं कि इसके में पाबंदियां क्या होगी अगर अब 2 दिन हम अहराम में रहे। अहराम की पाबंदियां मैं इससे पहले बता चुका हूँ कि अहराम की पाबंदियां ये है कि आप जो है खुशबू नहीं लगा सकते, आप सर नहीं ढाक सकते, चेहरा नहीं ढाक सकते, शिकार नहीं कर सकते, अपने नाखून नहीं काट सकते, सिले हुए कपड़े नहीं पहन सकते, निकाह नहीं कर सकते, निकाह का पैगाम नहीं दे सकते, और ना ही जो है औरत से हम इस्त्री कर सकते हैं, सारी चीजें हराम हो जाती हैं। औरत के लिए 2 चीज हराम होती है, एक तो ये कि वो अपने चेहरे को निकाब से नहीं ढाकेगी, चेहरा को खुला रखना, लेकिन अगर अजनबी लोग आएंगे तो कपड़े से ढाकना, उसको निकाब और नोज पीस से नहीं ढाकना है, और ग्लव्स नहीं पहनना औरत को। औरत के लिए, औरत के लिए खुशबू भी मना है, औरत के लिए भी खुशबू मना है, औरत के लिए जो है नाखून काटना मना है, बाल उखाड़ना मना है, शादी करना मना है, निकाह का पैगाम देना मना है, सारी चीजें मना, लेकिन इसका 2 चीज औरत के लिए ये है कि औरत जो है निकाब नहीं पहनेगी। निकाब का मतलब हमारे यहाँ का निकाब नहीं है, निकाब अरबी में कहते हैं नोज पीस को, जो औरत चेहरे पर बांधती है उसमें कपड़े में सुराख होता है आंख की जगह पर, उसे देखने का काम करती है, वो नहीं पहनेगी तो क्या अपने चेहरे को कैसे ढाकेगी? वो दुपट्टे से ओढ़ने से, दुपट्टा सर पर रखेगी और आगे गिरा लेगी, या बड़ी चादर गिरा लेगी, या ओढ़नी गिरा लेगी अपने सर पर, क्योंकि अजनबियों के सामने चेहरा ढाकना जरूरी है उसके लिए, चेहरा ढाकना जरूरी है उसके लिए। जैसा कि साबियात करती थी कि जब अजनबी आते थे चेहरा ढाक लेती थी, और जब अपने महरम के सामने होती थी तो चेहरा खोल लेती थी। जी जज़ाकअल्लाह खैर, शुक्रिया। शेख एक बहन का सवाल लेते हैं, असल में पिछले सवाल से मुंसलिक ही सवाल है उनका। वो कहती हैं कि वो लोग फ्लाइट से जा रहे हैं उमरा के लिए 6 तारीख को, वो कह रहे हैं कि हमारी 6 जिलहज को फ्लाइट है जिद्दा की और हम 6 को ही यहाँ से जा रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट ने 7 जिलहजा तक मक्का में इंटर होना मना किया हुआ है, तो क्या हम जिद्दा में होटल में रुक सकते हैं अहराम की हालत में? शायद वही पिछला जवाब ही है। हाँ बिल्कुल रुक सकते हैं, वही मैंने कहा कि आपके सामने 2 कंडीशन है। पहला कंडीशन है तो कि आप अहराम की हालत में जाएं, जब अहराम की हालत में जाएंगे तो जब तक उमरा नहीं कर लेंगे या ज़िलहिज्जा की 10 तारीख जब तक नहीं हो जाएगी, अगर हज्जे क़िरान कर रहे हैं या हज्जे इफ़राद कर रहे हैं, तो फिर
उस वक्त तक आपको हज यानी एहराम की हालत में रहना होगा, एहराम की पाबंदी करनी पड़ेगी, जो पाबंदी मैंने अभी आज बताई है और पहले दिन भी बताया था। और दूसरी शक्ल यह है कि आप ज़िलहिज्जा की 7 तारीख को ताइफ जाएं और ताइफ जाकर के आप बांध लें, और लेकिन पता कर लीजिएगा, हो सकता है मान लीजिए 7 तारीख को आपको ताइफ ना जाने दें, हो सकता है निज़ाम हो, पाबंदी हो, नहीं आप नहीं जा सकते, जिद्दा में आ गए हैं तो आपको सीधे जो है जाना पड़ेगा मक्का, तो पता कर लीजिएगा। अगर जाना आसान रहेगा ज़िलहिज्जा की 7 तारीख को ताइफ, तो आप ताइफ से एहराम बांध लीजिए, कोई मसला नहीं है। लेकिन अगर आसानी नहीं है, पाबंदी है, मान लीजिए कोरोना की वजह से बहुत सारी पाबंदियां हैं, हम नमाज मास्क पहन करके पढ़ते हैं, क्या करेंगे भाई, मजबूरी है, दूर दूर खड़े होकर के नमाज पढ़ते हैं, मजबूरी है, हाकिम वक्त का हुक्म है, ये हाकिम वक्त के हुक्म को फॉलो करना जरूरी है, तो इसलिए मजबूरी में सारी चीजें की जा रही हैं जान की हिफाज के लिए। तो हो सकता है ताइफ जाने पर भी पाबंदी लगा दें वो लोग कि ताइफ नहीं जाना है, नहीं खुलेगा यहाँ वो मीकात जो है। तो अगर पहले से पता कर लीजिएगा और अपने हज ऑपरेटर से सारी बात पूछ लीजिएगा, अगर आसानी है तो एहराम बांध करके ना जाए, ज़िलहिज्जा की 7 तारीख को एहराम बांध लें, और अगर मुश्किल है, पाबंदी रहेगी, तो आप एहराम बांध करके जाए, और एक दिन का सिर्फ मसला रहेगा, इसीलिए आप लोग एहराम का 2-3 कपड़ा ले लें। औरतों का तो कोई मसला नहीं है, औरतों का जो रोजमर्रा का लिबास वही एहराम का कपड़ा है उनका, इसलिए जो मर्द हजरात हैं वो 2-3 एहराम का कपड़ा ले लें, 6 तारीख को भी रहेंगे, 7 को रहेंगे, 8 को रहेंगे, 9 को रहेंगे, 10 तारीख को उनका एहराम खुलेगा, 10 तारीख को, तो 5 दिन बन जाते हैं, 5 दिन तक ये कपड़ा बहुत ज्यादा गंदा हो जाएगा, इसलिए 2-3 एहराम का कपड़ा आप लोग ले लीजिए, कम से कम 3 ले लीजिए, पहले तो 2-2 में काम चल जाता था, लेकिन अभी 3 ले लीजिए कम से कम, ताकि आपके लिए आसानी हो। जी हाँ शेख, मैं अपने भाई बहनों से एक बात क्लियर करना चाह रहा हूँ कि जो पहले हाथ उठाए हैं उनका ही सवाल किया जाएगा, और जो दोबारा सवाल कर रहे हैं उनको आखिर में मौका दिया जाएगा, और हम सवालात के जो है ना, जो पहले हाथ उठाए और जो पहले सवाल किए हैं उन्हीं के हम पहले लेंगे, फिर बाद में मौका मिलेगा इंशाल्लाह। एक बहन का सवाल है शेख के, अगर कोई बीमार हो गया हज में तो कंकरी को कोई और हमारी तरफ से मार सकते हैं, और उन्हीं हाँ, का बिल्कुल दूसरा सवाल भी मैंने बताया था, अगर कोई बीमार हो गया है नहीं जा सकता है तो ऐसी सूरत में किसी दूसरे आदमी की तरफ से आप मार सकते हैं, यानी मर्द औरत की तरफ से मार सकता है, औरत भी मर्द की तरफ से मार सकती है मान लीजिए, जी हाँ, तो कर सकते हैं, मर्द गया और अपना मार लिया, उसके बाद फौरन बीवी की तरफ से भी मार दिया, या जिसकी तरफ से मार रहा है चाहे मर्द हो या कोई भी उनकी तरफ से मार देगा, पहले अपना मारे उसके बाद दूसरे की तरफ से मारे। जी उन्हीं बहन का दूसरा सवाल है शेख कि तवाफ़े इफ़ादा और तवाफ़े विदा मिला के कर सकते हैं, और सही ना करे ज्यादा बीमार होने की वजह से तो क्या हज मुकम्मल हो जाएगा? नहीं, सही रुकन है भाई हज का, सही हज का रुकन है उमरा करने, हज तमत्तो करने वालों के लिए 2 बार सही करना है, हज किरान और हज इफराद करने वालों के लिए 1 बार सही है, अगर आप पहली बार जाते ही कर लेंगे तो आपको बाद में नहीं करना पड़ेगा हज किरान और हज इफराद करने वाले, लेकिन अगर आपने नहीं किया पहली बार तो आपको करना पड़ेगा, सही भी हज का रुकन है, उमरा करने तमत्तो करने वालों के ऊपर 2 सही है, 1 उमरा की सही और 1 हज की सही, किरान करने वाले और इफराद करने वालों पर 1 सही है, अगर वो जाते ही कर लेंगे तो दोबारा उनको नहीं करना है, अगर नहीं किए तो कर सकते हैं। और उनका जो सवाल है कि हज तमत्तो को यानी तवाफे ज़ियारा और तवाफे विदा का 1 साथ कर सकते हैं, तो उसका जवाब यह है कि बाद उलमा ने फतवा दिया है कि दोनों 1 कर सकते हैं, लेकिन अफजल यही है कि पहले आप तवाफे ज़ियारा कर लें उसके बाद तवाफे विदा अलग से करें, लेकिन अगर मान लीजिए इन हालात में अगर वो लोग कहते हैं कि नहीं भाई तवाफे ज़ियारा और विदा 1 साथ करना है तो फिर इंशाल्लाह हो जाएगा अदा, क्योंकि वो भी वाजिब है वो भी रुकन है, अगर से अफजल यही है कि पहले आप तवाफे ज़ियारा कर लें, लेकिन कोरोना की वजह से बहुत सारी पाबंदियां होंगी, बहुत सारी चीजें होंगी, अभी अखबार में हमने पढ़ा कि अगर कोई आदमी बाहर यूं ही घूमता हुआ नजर आएगा उसके ऊपर 10,000 रियाल जुर्माना होगा, पहले चीजें नहीं थी तो इसलिए कुछ नहीं कह सकते हैं। तो अगर ऐसा हो कि हज क्या नाम है तवाफे ज़ियारा और तवाफे विदा 1 साथ करने के लिए कहें तो इंशाल्लाह अदा हो जाएगा जैसा कि बाद उलमा ने फतवा दिया, लेकिन सही करना ही पड़ेगा, हाल में सही जरूरी है, सही के बगैर हज नहीं होगा। जी नदीम साहब, मैं आप अनम्यूट कर सकते हैं, सवाल करें नदीम साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख साहब, जो
आंग की जो रूह है, जो बाल हैं, तो ये बहुत सारे गिरते हैं। अभी सूरत में क्या करे बंदा, आप उसको तो कंट्रोल नहीं कर सकता वो। जी नहीं, नहीं सुना मैंने आपका सवाल। नहीं, आंग की, आंग जो रूह है, जिस्म की जो रूह है, जो बाल हैं जिस्म के बाल ऑटोमेटिक गिरते रहते हैं, अब उसको तो हम रोक नहीं सकते, तो अपने आप गिरते रहते हैं। तो इस मत रोकिए, कोई मसला नहीं है। अगर इंसान अपने बाल को जानबूझ करके काटेगा, गिराएगा, तब होगा। नाखून जानबूझ करके करेगा तब होगा। अगर खुद ब खुद बाल गिर जा रहे हैं औरत के या मर्द के, सर के या दाढ़ी के, तो कोई मसला नहीं है, उस पर कोई कफारा नहीं है, उस पर कोई फिदिया नहीं है। जी और एक सवाल है, खिरान की और सूरत सुनिए, मास्क लगाने पर भी कोई फिदिया नहीं है। जी, मास्क लगाने पर भी कोई फिदिया नहीं, क्योंकि मास्क लगाना हमारी मजबूरी है। जैसे औरत अपने चेहरे को ढांकती है अजनबी मर्दों के सामने, कोई फिदिया नहीं उसके ऊपर। जैसे हम नमाज पढ़ते हैं, नमाज में चेहरा खुला होना चाहिए, लेकिन हम चेहरा ढाक करके या मास्क लगा करके नमाज पढ़ते हैं, नमाज हमारी अल्हम्दुलिल्लाह हो जाती है। ये औरत के लिए चेहरा खोल करके नमाज पढ़ना है घर में रहेगी तो, लेकिन अगर बाहर जाती है मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए चेहरा ढाक करके नमाज पढ़ना है, तो ऐसी मजबूरी है कोरोना की वजह से। लिहाजा इस पर कोई फिदिया नहीं है, कोई कफारा नहीं है। अगर कोई कहेगा फिदिया, उसकी बात सही नहीं है। यहाँ के मुफ्ती का फतवा आया है, और इस तरीके शेख साले फौजान का फतवा है, और इस तरीके से और बड़े बड़े उलमा के यहाँ के फतवे आए हैं कि भाई ये मजबूरी में है, और जब मजबूरी में कोई चीज की जाती है तो उसके ऊपर कोई फिदिया और कोई कफारा नहीं होता। ये सारी दुनिया वालों के लिए है, ये सिर्फ हज करने वालों के लिए नहीं, यहाँ जो है उनको भी मास्क लगाना है। ये निजाम है, बाकायदा कानून बना हुआ, लिहाजा उसको फॉलो करना जरूरी। जी चलिए आगे चलिए, पूछिए। एक बहन का सवाल है, अच्छा भाई का, नदीम भाई का और एक सवाल था शायद। जी, और हज खिरान की सूरत में हलख नहीं कराएंगे, सिर्फ तवाफ और सही करके फिर मीना चले जाएंगे, ये सही है या? जी हाँ, हज खिरान जब करेंगे आप तो तवाफ कर लेंगे, अगर मौका दिया उन्होंने तो सही भी कर लीजिएगा, और उसके बाद बाल नहीं कटाइएगा, सीधे मीना जाइएगा। और अगर उन्होंने तवाफ का मौका नहीं दिया, फर्ज कीजिए, मान लीजिए, तो भी सीधे मीना चले जाइए, आपका हज खिरान हो जाएगा। ऐसी सोचो कि हज खिरान करने वाले पर एक तवाफ जरूरी है, जो तवाफे ज़ियारा, दो तवाफ, तवाफे ज़ियारा और तवाफे विदा। तो अगर तवाफे कुदूम तो कराएंगे इंशाल्लाह, तो तवाफे कुदूम ही अगर करा रहे हैं, क्योंकि तो अगर जैसा कि लोग कह रहे हैं कि हज तमत्तो नहीं करने दे रहे हैं, तो हज तमत्तो अगर करने देते तो सही करना पड़ेगा। इसका मतलब ये हुआ कि सही की इजाजत नहीं रहेगी, तवाफ की इजाजत रहेगी, तो तवाफ कर लीजिए, उसके बाद सीधे आम मीना चले जाइए, बाल नहीं कटाइएगा। बाल कटा लेंगे सही के बाद, तो फिर ये हज तमत्तो हो जाएगा, उमरा हो जाएगा। जी सर, एक बहन का सवाल है कि नाना के नाम से हज कर रही हूँ, हमारे शोहर नाना के नाम पर कर रही हूँ, हमारे शोहर पूरा दे रहे, बिना किसी के उजर के मामू लोग से पैसा नहीं लिया है, मुमकिन है वो ना भी दे जबकि साहिब हैसियत है, तो शोहर के पैसे से पूरा हज नाना का हो जाएगा? हाँ बिल्कुल हो जाएगा, ये आपका एहसान होगा कि आपने उनसे पैसा नहीं लिया। अगर उनकी सतात है तो क्या नाम है, फिर भी आप कर रहे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह, आपका एहसान है, इसी तो हज्जे बदर कहा जाता है। तो हज्जे बदर अगर कोई पैसा देता है तो उसकी तरफ से भी कर सकते हैं, और अगर आपके रिश्तेदार हैं, आपकी वालदा की तरफ से, अपनी माँ की तरफ से, नाना की तरफ से करते हैं और पैसे नहीं लेते, तो आपका और एहसान हो जाएगा आपके नाना के ऊपर, आपके मामू वगैरह के ऊपर, और हज हो जाएगा, कोई इसमें हर्ज की बात नहीं है, ज्यादा अज्र मिलेगा क्योंकि ज्यादा आपका पैसा खर्च हुआ है। जी एक भाई का एक और एक सवाल था शेख, उसी से मुंसलिक, जो जिंदा है उनके नाम का हज बदल कर सकते हैं? जो जिंदा है उनकी तरफ से हज बदल एक कंडीशन में कर सकते हैं कि उन पर हज फर्ज हो गया, उनके पास माल है, इस्तात है, लेकिन जिस्मानी इस्तात नहीं है, यानी वह आ नहीं सकते बीमारी की वजह से, जहाज पर फ्लाइट पर नहीं बैठ सकते, लेकिन माली इस्तात है, उनके पास माल बहुत है लेकिन चल फिर नहीं सकते, तो ऐसी सूरत में उनकी तरफ से हज बदल कर सकते हैं। लेकिन जो आदमी हज बदल कर रहा हो उसके लिए जरूरी है कि उसने पहले अपना हज कर लिया हो। ऐसे ही जो खातून नाना की तरफ से कर रही हैं, अगर उस खातून ने पहले अपना हज नहीं किया है तो नाना की तरफ से नहीं कर सकती हो,
उनके लिए जरूरी है कि पहले अपना हज कर लें फिर दूसरे की तरफ से कर सकते हैं। हज बदल चाहे जिंदा की तरफ से हो या मुर्दा की तरफ से हो, दोनों सूरतों में जो आदमी हज बदल कर रहा है उसके लिए जरूरी है कि उसने इस्लाम का हज कर लिया हो पहले। अगर अपना हज कर लिया है तब दूसरे की तरफ से हज बदल कर सकता है। अगर मुर्दा है, वो वफात हो गई है, तो उसके लिए कोई शर्त नहीं है, चाहे वो गरीब हो या अमीर हो आप उनकी तरफ से कर सकते हैं। लेकिन जो जिंदा हैं अगर उनकी तरफ से हज बदल करना चाहते हैं तो उनके लिए शर्त यह है कि उनके ऊपर हज फर्द हो गया हो, माली सितात हो, उनके ऊपर माल हो, लेकिन जिस्मानी ताकत उनके पास नहीं है, तो ऐसी सूरत में आप उनकी तरफ से हज बदल कर सकते हैं। जी आमिर साहब, गरीबों पर हज नहीं फर्ज है, जिनके पास माल नहीं है उन पर हज फर्ज नहीं है। अल्लाह ताला उनसे नहीं सवाल करेगा तुमने हज क्यों नहीं किया, अल्लाह गरीबों से नहीं पूछेगा तुमने जकात क्यों नहीं दिया, तुमने उमरा क्यों नहीं किया, क्योंकि उनके पास इस्तात नहीं है। इसलिए जिंदा की तरफ से अगर कर रहे हैं तो एक तो उसके ऊपर ये जरूरी है कि माल हो उसके पास, इस्तात हो माली, और दूसरी ये चीज है कि वो मजबूर हो, आ ना सकता हो किसी बीमारी की वजह से, तो इसी सूरत में उनकी तरफ से आप हज बदल कर सकते हैं। जी आमिर साहब सवाल कीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। ये किसी को जो है ना ये दाढ़ी खुजाने की आदत होती है, आवाज नहीं आ रही ज्यादा, थोड़ा तेज बोलिए आप लोग, इसे बहुत। दाढ़ी खुजाने की आदत होती है, दाढ़ी खुजाने की आदत होती है ना, इसमें से बाल गिर गया तो फिर उसके लिए दम देना पड़ेगा। दूसरा सवाल ये है कि आखिरी दिन कौन सा बाल काटने का, आज से बता दिया ना, एक दो दिन ही बाकी है ना ये चांद दिखने में, यानी कि जुम्मे के दिन मगरिब तक और सैटरडे दिन मगरिब तक हम बाल। जुमा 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 है आने वाला, जुमा आखिरी आखिरी दिन है ये, जुमा मगरिब तक। जी जी अच्छा। और पहले जो सवाल का जवाब है कि देखिए दाढ़ी मोड़ना हराम है शरीयत के अंदर, आदत मत बनाइए उसे, हराम है ये। जी दाढ़ी मुंडा नहीं, दाढ़ी मुंडा नहीं कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि बस लोगों को आदत होती है दाढ़ी में हाथ डाल के खुजाने की, दाढ़ी में खुजाने की। अच्छा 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 जी जी जी, चले जज़ाकअल्लाह खैर। अगर खुजाते हैं बाल गिर जाते तो कोई मसा नहीं है, जैसे आदमी वजू करता सब पर मसह करता है और मसह करने की वजह से बाल गिर जाते कोई हर्ज की बात नहीं है। तो खुजाना एक मजबूरी है, इंसान के जिस्म में खुजलाहट होती है, चेहरे दाढ़ी में खुजलाहट होती है, खास तौर से जिनकी दाढ़ियां घनी होती हैं तो खुजलाने से अगर गिर जाते हैं तो कोई मसला नहीं है उनके लिए, कोई हर्ज की बात नहीं। ऐसे अगर आदमी कंघी करता मान लीजिए, और उसका मतलब ये दाढ़ी गिराना नहीं है, कंघी कर रहा है और बाल गिर गया तो कोई मसला नहीं है। जी हाँ जी, अगर वो कंघी कर जो है, आदमी चाहे कि कंघी ना करे इन दिनों में, लेकिन अगर कोई आदमी के बाल बहुत ज्यादा खराब हो गए हैं, दाढ़ी की लट लग गई है और इस तरीके से कंघी ना करने की वजह से उसको तकलीफ हो रही है, अगर वो कंघी करेगा और बाल गिर जाएंगे तो उस पर कोई फिदिया उदिया नहीं है। जी मर्द हजरत है, चप्पल किस तरीके से पहनना चाहिए वो थोड़ा बयान कर दीजिए। कोई भी चप्पल पहन सकते हैं, चाहे आगे खुला हो या आगे बंद हो, किसी भी तरह का चप्पल आप पहन सकते हैं, सिली हुई चप्पल हो, आगे खुली हुई हो, ना खुली हुई हो, कोई मसला नहीं है, कोई भी चप्पल आप पहन सकते हैं, चप्पल के लिए कोई पाबंदी नहीं है। जी शेख, वो जो बहन पहले सवाल किए थे, जिन्होंने सवाल किया था आपसे सही के बारे में, वो अपना सवाल वाजे करना चाह रही हैं कि वो दूसरे सही के तालुक से कह रहे हैं कि दूसरा सही, अगर दूसरा सही ना करे बीमारी की वजह से तो क्या हज मुकम्मल हो जाएगा? नहीं होगा भाई, दूसरा सही देखिए, अगर वो हज तमत्तो कर रही है तो दो सही जरूरी है, एक उमरा की सही हो गई और एक हज की सही होगी, तो दोबारा उनको करना पड़ेगा। और अगर हज किरान कर रही है या हज इफराद कर रही है तो जाते ही अगर उन्होंने सही कर लिया है तो बाद में उनको सही करना ही नहीं है, एक ही सही है उनके ऊपर, हज करान वालों पर, हज तमत्तु वालों पर, ये हज करान सॉरी हज करान और हज इफराद वालों पर, तमत्तु वालों पर दो सही है, क्योंकि उनको पहले उमरा करना रहता ना, तो उमरे में सही करना जरूरी है, रुकन है, तो पहले तो सही करना ही पड़ेगा उनको, और दोबारा सही करना पड़ेगा क्योंकि वो हज की सही होगी, तो तमत्ते करने वालों पर दो सही जरूरी है, और हज किरान करने वाले इफराद करने वालों पर एक सही है। अगर जाते कर लेते हैं तो वाफे कुदूम के साथ साथ, तो उनको दोबारा सही करने की जरूरत नहीं है। क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ? जी शेख वादे। जी फैजुल इस्लाम साहब सवाल कर सकते हैं।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह बरकातुहू। जी, 9 ज़िलहिज्जा को जो मगरिब के बाद जब हम लोग मुजदलफा में आते हैं तो जो कंकड़ी वहाँ से रमी के लिए वहाँ वहीं से उठाना है, और क्या पूरे 49 कंकड़ी वहीं से उठाना है या फिर तीन? सुनिए, आप कंकड़ी कहीं से भी उठा सकते हैं। हमारे नबी ने मीना से कंकड़ी ली थी, मुजदलफा से नहीं लिया था। तो आप मीना में जहाँ आपका कैंप होगा वहां पर आप जब कारपेट उठाएंगे तो वहां पर आपको ट्रक भर मिल जाएगी कंकड़ी। जी हाँ, यहाँ कंकड़ी का कोई मशा नहीं सऊदी अरब के अंदर, तो आप कहीं से भी उठा सकते हैं। ये जरूरी कि आप पूरे जो है 3 दिन की एक साथ करें, आप हर दिन की अलग अलग ले लीजिए। और मुझे उम्मीद लग है कि कंकड़ी वगैरह भी मिसाल तकसीम करेंगे आप लोगों को। आज से 2 साल पहले हम लोग गए थे तो कंकड़ियां दी थी उन्होंने बहुत सारे लोगों को। जी हाँ, कुछ लोगों को मिला था। तो मिसाल हाजी कम है, पाबंदियां भी हैं, बाहर निकलने नहीं देंगे, इसलिए मुझे यकीन है, समझ लीजिए कि आप लोगों को कंकड़ी बाकायदा दी जाएगी बटुए के अंदर या कपड़े के अंदर। जी हाँ, तो कंकड़ी के लिए परेशान मत हो, मुजदलफा में कंकड़ी नहीं चुनी है, आप मीना में आकर के कंकड़ी चुन लीजिए। जी, अगर मुजदलफा से सीधे आप कंकड़ी मारने के लिए जा रहे हैं और आपको रास्ते में मौका नहीं मिल रहा है तो आप मुजदलफा से उठा लीजिए, कोई मसला नहीं है। बल्कि मैं तो यहां तक कहता हूं कि आप जुबेल से जाते हुए लेकर जाइए कंकड़ी, कोई मसला नहीं है, लेकिन मारना उसको उसी दिन जिस दिन मारने की शरीयत में इजाजत है। जाते ही मार देंगे तो नहीं होगा। तो कंकड़ी आप कहीं से भी ले, कोई मसला नहीं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मीना से कंकड़ी ली थी। जी हाँ, एक और सवाल था, मैं कहीं पर सुनिए एक मिनट, ऐसे ही आप जो कंकड़ी मारने जाएंगे इंसान तो भीड़ नहीं रहेगी, बड़ी आसानी से इंशाल्लाह हज होगा, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत सारी कंकड़ियां आपको बाहर नजर आएंगी, तो उन कंकड़ियों को आप इस्तेमाल कर सकते ले सकते हैं, कोई हर्ज की बात नहीं है। कुछ लोग फेंक देते हैं, समझ रहे ना, कुछ लोग फेंक देते हैं कंकड़ियां ज्यादा हो गई, क्योंकि तो लोग जो है कंकड़ियों के बारे में बहुत ज्यादा शुभे का शिकार रहते हैं, तवाफ में शुभे का शिकार रहेंगे। 7 हमारा तवाफ हुआ या 6 हुआ, उनको 10 करोड़ दे देंगे तो उसमें 1 रियाल भी किसी को ज्यादा नहीं देंगे, 10 करोड़ में 1 रियाल भी किसी को ज्यादा नहीं देंगे, परफेक्ट हिसाब रहेगा, मियाँ फिल्मिया। लेकिन 7 का हिसाब करने में शक हो जाता है, हमने 6 किया कि 7 किया, 7 कंकड़ी मारी कि हमने 6 मारी या 9 मार दिया, ये सब शैतान की तरफ से रहता है। तो इसलिए अगर वहां पर कंकड़ी गिरी हुई आपको मिल जाए तो उसे भी आप ले सकते हैं, जो बाहर आपको नजर आ जाए उसमें कोई हर्ज की बात नहीं, क्योंकि वो कंकड़ी इस्तेमाल नहीं हुई है, जो कंकड़ी इस्तेमाल हो जाती है वो नीचे गिर जाती है। और ये भी लोगों का जो है वो है कंसेप्ट है, या लोगों के दरमियान ये एक बात मशहूर है कि कंकड़ी जो मारते हैं कंकड़ी गायब हो जाती है, ऐसा नहीं मेरे भाई, बाकायदा ट्रक आता है कंकड़ी को उठा करके लेकर जाता है, हमने 12 अपनी आंखों से देखा है। जब आप नीचे से मारेंगे तो ये चीज समय आ जाएगी। जी हाँ, जब वो भर जाती है, वो हौद भर जाता है तो बाकायदा ट्रक आता है उसको लाद करके लेकर के जाता है, तो ऐसा नहीं कि कंकड़ी गायब हो जाती है। जी हाँ, ऐसा कुछ नहीं है। जी, एक और सवाल था शेख साहब, मैं पढ़ रहा था कहीं पर, हरम शरीफ में से उल्टे पांव बाहर निकलना सरासर खाने सांस फेल है, इसका क्या माना हुआ? जी, क्या क्या पढ़ा आपने? हरम शरीफ से उल्टे पांव बाहर निकलना सरासर खाने सांस फेल है, इसका मतलब खाने सांस का मतलब ये कि आपके घर की पैदा बनावट ही है। खाना कहते हैं घर, सांस माने बनाना, यानी ये घर की बनावट है। शरीयत में ऐसा का हुक्म नहीं है कि आप उल्टे पांव निकले। लोग मजारों पर जाते हैं उल्टे पांव आते हैं कि भाई मजार की तौहीन हो जाएगी, तो वही अकीदे के लोग जब खाने काबा आते हैं तो उल्टे पांव निकलते हैं, ये अपने आप को तकलीफ देना है, अपने आप को हर्ज और मशक्कत में डालना है, दीन इस्लाम के सख्ती नहीं है। और खाने काबा ये जो है ये कि आप उल्टे पांव निकले, तो वो बताया उन्होंने कि ये सब लोगों का अपना बनाया हुआ मसला है, शरीयत में इसका कोई हुक्म नहीं है ऐसा। जी, मैं अपने भाई बहनों से गुजारिश करूंगा कि वो एक ही सवाल करें ताकि दूसरे लोगों को भी मौका मिले। शेख, एक बहन का सवाल है कि मोहतरम शेख, सवाल ये कि कुछ लोग कहते हैं कि हज के दौरान हस्बैंड वाइफ में झगड़ा दलता है, तो क्या ये सही है, इसकी हकीकत क्या है? हज के दौरान क्या होता है? हस्बैंड वाइफ में झगड़ा दलता है खुद ही, यानी पता नहीं शैतान की तरफ से दलता है या झगड़ा दलता है, क्या ऐसा होता है? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है भाई, शैतान तो हमेशा पीछे लगा रहता है हमेशा, तो ऐसा नहीं कि हज के दौरान तो इंसान मुखलिस होकर के अल्लाह की रजा के लिए इबादत के लिए जाता है, तो ऐसा नहीं कि झगड़ा होता है।
भाई हमने दो मरतबा अपनी वाइफ के साथ किया, अल्हम्दुलिल्लाह कभी झगड़ा नहीं हुआ हमारे दरमियान। हमारे साथ दसियों लोग सैकड़ों लोग जाते थे, मैंने कभी नहीं सुना कि वो कहते कि हमारा उनके दरमियान झगड़ा हो गया है। वो मुकद्दस जगह, वहां क्यों झगड़ा, झगड़ा वैसे भी मना है, मियाँ बीवी के दरमियान नहीं करना चाहिए। दोनों एक दूसरे का एहतराम करें, एक दूसरे के हकूक का ख्याल रखें, दोनों समझें कि भाई हर एक एक दूसरे के मोहताज हैं, हर एक के अंदर खामियां हैं, हर एक के अंदर अच्छाइयां हैं, ना ना मर्द फरिश्ता है ना औरत फरिश्ता है, दोनों के अंदर खामियां हैं अच्छाइयां हैं, अच्छाइयों पर ध्यान दीजिए, खामियों पर मत ध्यान दीजिए, तो लड़ाई ही नहीं होगी, झगड़ा ही नहीं होगा। क्यों होगा अल्लाह झगड़ा, आप अल्लाह की बात के लिए गए हैं माशाल्लाह, तो इसलिए ये सब ऐसा नहीं है कि झगड़ा होना जरूरी है। और इंसान का अगर मिजाज है झगड़ा करने का तो छोटी छोटी बात पर झगड़ा कर लेगा, भाई छोटी छोटी बात को आप बतंगड़ बनाएंगे तो झगड़ा होगा ही। उसको एक कान सुनिए दूसरे कान से निकाल दीजिए, जिस चीज को कान से निकालने की जरूरत है उसको नहीं निकालते, शरीयत की बात सुनते हैं कान से दूसरे कान से निकाल देते, यहाँ अमल करना चाहिए दीन पर, यहाँ अमल नहीं होता। मियाँ बीवी का झगड़ा, छोटी सी बात हमने सुन ली बीवी की, उसको पतंगड़ बना दिया, हालांकि उसको कान से निकाल देना चाहिए। वही कामयाब जिंदगी होती है जो छोटी छोटी बातों पर ध्यान नहीं देता। जी हाँ, जहाँ फूल है वहां कांटे भी रहते, तो रहेगी ये चीज, इसलिए उसकी तरफ ध्यान देने की जरूरत नहीं है। वो शैतान वही बात को पतंगड़ बना करके, बड़ी बना करके पेश कर देता है और फिर इख्तलाफात होते हैं, लड़ाई और झगड़ा इस तरीके से होता है उनके दरमियान में। तो ये सब चीजें जो है बिल्कुल सही नहीं है। जी अब्दुल मजीद साहब, आप सवाल कर सकते हैं। अब्दुल मजीद शेख जी, मेरा सवाल ये है कि कुर्बानी का अफजल तरीका क्या है, और जो अदाही जो पोर्टल बता रहे हम लोग उसमें से कुर्बानी दे सकते हैं क्या? कुर्बानी का अफजल तरीका यह है कि कुर्बानी ज़िलहिज्जा की 10 तारीख को हो और इंसान खुद अपने हाथ से ज़बह करे, लेकिन जाहिर बात है आपको ज़बह करने का मौका नहीं मिलेगा, तो आप जो है ये बैंक के थ्रू जो पैसा आप जमा किए हैं वो आपकी तरफ से कुर्बानी हो जाएगी। आपको ये पता करने की जरूरत नहीं कि कुर्बानी कब हमारी तरफ से हो रही है, हत्ता कि अगर 11 तारीख को हो या 12 तारीख को हो तो भी आपका हज हो जाएगा, क्योंकि 11, 12, 13 तीन दिन तक कुर्बानी के दिन होते हैं, 10 तारीख फिर 11, 12, 13 चार दिन तक कुर्बानी के दिन हैं। वैसे लोग दिलजा की 10 तारीख ही को करते हैं, सारी कुर्बानियां दिलजा की 10 तारीख को हो जाती हैं, लेकिन अगर आगे पीछे हो तो उससे आपके हज पर कोई फर्क नहीं पड़ता। इसका इंतजार मत कीजिएगा कि आपको कॉल आएगी कि हमने आपकी तरफ से कुर्बानी कर दिया, कॉल किसी को नहीं आएगी। और जो क्या नाम है, आप कंकड़ी मार लीजिए, सर के बाल मुड़ा लीजिए और इस तरीके जाकर के तवाफ़े ज़ियारा कर लीजिए अगर मौका मिलता है, और ना बाद में कर लीजिए तवाफ़े ज़ियारा, तो कुर्बानी आपकी दिलजा की 10 तारीख को हो जाएगी, इस पर आप यकीन रखिए। और जो है ये 11 को नहीं होती, 10 ही तारीख को होती है। तो आपने अगर बुक कर लिया है, पैसा दे दिया है, तो आपकी तरफ से वह अदा हो जाएगा। जी क्योंकि उसमें ब्लड निकलता है, तो इस सूरत में कोई हरज तो नहीं? कोई हरज की बात नहीं भाई, भाई हालत हराम में मैंने बताया है कि क्या ब्लड निकलने से आपका हराम टूट जाएगा, नहीं। आप खून भी दे सकते हैं, खून ले भी सकते हैं किसी से, अगर जरूरत पड़ गई मान लीजिए ब्लड दे सकते हैं डोनेशन, कोई हरज की बात नहीं। जी हाँ, तो इसलिए खून निकलने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपके हज के ऊपर ना एहराम के ऊपर, आपके दांत से निकले, आपके हाथ से निकले, कैसे भी निकले उससे फर्क नहीं पड़ता। किन चीजों को मैंने बताया था, खुशबू लगाना है, सर ढाकना है, चेहरा ढाकना है, और जो है बाल उखाड़ना है, नाखून काटना, इन चीजों से होता है। आप अगर खून निकल गया है टेस्ट कराने के लिए तो उसमें कोई हर्ज की बात नहीं है, आप किसी भी तरह का इंजेक्शन ले सकते हैं, कोई भी दवा इस्तेमाल कर सकते हैं आप, और कोई भी जो है क्रीम इस्तेमाल कर सकते हैं, खास तौर से चेहरे क्या नाम है होठों पर लगाने के लिए, या रगड़ हो जाती है रान में और तकलीफ होती है उसकी, उसको दूर करने के लिए, या पाँव के अंदर तकलीफ है, किसी भी तरह का आप जो है वो क्रीम लगा सकते हैं, मरहम लगा सकते हैं, कोई हर्ज की बात नहीं आपके लिए। और मेरा नंबर आप शेयर कर दीजिए, कबल इसके मैं भूल जाऊँ, मेरा नंबर आप लोग नोट कर लें, और जो है आप हज के दौरान भी कभी भी मुझसे सवाल कर सकते हैं अगर कोई बात आप लोगों को समझ में नहीं आई है तो। और वो मैंने जो आप लोगों को लिंक शेयर की है उसके अंदर हमारे अल्हम्दुलिल्लाह किताबें भी हैं, बुकलेट हैं, पम्फलेट्स हैं, उसमें हमारा नंबर भी मौजूद है, उस किताब को प्रिंट कर लीजिए या अपने मोबाइल पर रख लीजिए और उसको देख पढ़ करके इंशाल्लाह आपको बातें समय आ जाएंगी। फिर भी हज जो है ये नजरियात का नाम नहीं है, हज प्रैक्टिकल का नाम है। हम कितना भी कहेंगे आपको समय में नहीं आएगा,
एक बार हज कर लेंगे आपको सारी बात समझ आ जाएगी। इसलिए मेरा नंबर नोट कर लीजिए और जो है कोई सवाल करना हो हज के दौरान तो आप लोग इंशाल्लाह सवाल कर सकते हैं। मुझे खुशी होती है अगर कोई मुझसे पूछता है और मेरी वजह से उसे दीन की कोई बात पहुंचती है, ये मेरे लिए सआदत की और खुशी की बात होती है। मैं नाराज नहीं होता हूं किसी के सवाल करने पर। जी बस ये कि अगर मोबाइल बंद रहेगा तो बाद में आप मैसेज डाल दीजिए, हम आपको बाद में जवाब दे देंगे। जी हाँ जी असगर भाई सवाल कर सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख मेरा छोटा सा दो सवाल है। पहला सवाल ये है कि जैसा कि आपने कहा कि किरान हज किरान हो या हज अफराद हो या हज तमत्तो, तो नियत में सिर्फ मुझे हज्जत लब्बैक हज्जतन खली करना है ना, या नाम लेना जरूरी है हज किरान के लिए या हज तमत्तो के लिए? करना पड़ेगा जो है, अगर जो है अगर आपकी नियत तो काफी है, लेकिन अगर आपकी हज किरान की नियत है तो लब्बैक अल्लाह उमरतन व हज्जन कहना पड़ेगा, यानी उमरा और हज एक साथ। और अगर तमत्तो की नियत है तो सिर्फ लब्बैक अल्लाह उमरतन कहेंगे, और अगर हज इफराद सिर्फ लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन कहेंगे। जी जी और दूसरा मेरा सवाल ये था शेख कि जैसा कि आपने कहा कि जैसे मेरे साथ मेरी अहलिया भी हज करेंगे इंशाल्लाह, तो दौरान तवाफ या दौरान सही के दौरान कोई मर्द हजरा सामने आ जाए तो क्या वो पल्ले को नीचे रख के सही और तवाफ दोनों कर सकेंगे, क्या जायज है या उनको हटा लेना पड़ेगा? नहीं, चेहरे को ढाक करके रखना है उनको, चेहरा को ढाक के अंदर भी, सही के अंदर भी चेहरा ढाक करके रखना है क्योंकि अजनबी लोग रहेंगे ना सब। तो वही शेख मैं वो पल्ला अगर नीचे गिरा देंगी, वो पल्ला गिरा के सारा सारा अरकान कर सकती है ना? हाँ ये मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये गुतरा है मेरा, आप जो है ये ऐसा ढाक लीजिएगा चेहरा उनको बूढ़ी। जी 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 ठीक है। जैसे जो हमारे यहाँ घूंघट कहते हैं हिंदुस्तान में, घूंघट निकालना। जी शेख ओके। जी हाँ इस तरीके से उनके लिए नोज पीस बना। नोज पीस क्या है, जो चेहरे पर बांधती हैं और उसमें आंख की जगह पर सुराख होता है वो मना है। अलबत्ता बड़ी चादर ले लीजिए आप, ऐसी चादर जो नजर आए उनको, बड़ी चादर हो और उनको रास्ता भी नजर आए, ऊपर से चेहरे पर गिरा लेंगी वो, अपने चेहरे जो है बाल को ढाक करके रखें और बड़ी चादर रहेगी तो जब उसके बाद जो है आप अगर दोनों अकेले हैं तो कोई मसला नहीं है, या औरत अकेले है खेमे के अंदर चेहरा खोल करके रखेगी। लेकिन जब तवाफ करना हो, सफा मरवा की सही करना हो, कंकड़ी मारने जाना हो, या बस में बैठेंगे, अरफात जाएंगे, मुजदलफा आएंगे, अजनबी लोग भी आपके साथ रहेंगे, इसलिए चेहरे को ऊपर बड़ी ओढ़नी और दुपट्टे से सर को ढाक लें और जाने से पहले ही ले लें दुपट्टा, मिलता है बाजारों में बड़े बड़े दुपट्टे, अगर नहीं मिलते जाकर के बनवा लें दर्जी से कह करके, या जो है जहाँ कपड़े मिलते हैं उनसे जो है ज्यादा लंबा थोड़ा कटवा लें। जी हाँ कम से कम दो रख लें ताकि औरत को परेशानी ना हो। जी हाँ जी शेख जज़ाकअल्लाह। आईफोन पता नहीं कौन है, सवाल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। मेरा सवाल यह है कि हम हज किरान में अगर आप खुदूम के बाद सही करने का मौका नहीं मिला और हमें सही आखिरी दिन मिली तो हम अहराम में रहना पड़ेगा? नहीं एहराम में नहीं रहना पड़ेगा आपको, हज जब आखिरी दिन करेंगे जब आपका एहराम 10 तारीख उतर जाएगा तो उसके बाद खलास अब आपको एहराम में नहीं रहना पड़ेगा। अगर से आपने पहले नहीं किया था, आप हज ये तवाफे ज़ियारा है, तवाफे विदा है, ये सब आप सिले हुए कपड़े में करेंगे तो आपको एहराम में नहीं रहना है। जी हाँ एहराम सिर्फ 10 तारीख तक रहेगा, बस उससे ज्यादा नहीं रह सकता। जी तो हम 10 तारीख को एहराम निकाल दे सकते हैं? 10 तारीख को कंकड़ी मारेंगे, सर के बाल मुड़ा लीजिए, आपका एहराम उतर गया। जी हाँ तो हज किरान में तो हम सही आखिरी दिन कर सकते हैं फिर, अगर मौका नहीं मिला तो? हाँ जब जब तवाफे ज़ियारा के लिए जाएगा तो सही कीजिएगा। जी तवाफे ज़ियारा करना पड़ेगा, तवाफे ज़ियारा सल्लम ने खुशबू लगाई बाकायदा, सर के बाल मुड़ाए, खुशबू लगाया आपने, उसके बाद तवाफे ज़ियारा के लिए आप गए और सिले हुए कपड़े में गए, तो तवाफे ज़ियारा आप 10 तारीख को किया था लेकिन आप बाद में भी कर सकते हैं। जी हाँ शेख एक बहन का सवाल था कि आठ ज़िलहिज्जा को जब हमें ले जाया जाए तो सुन्नत से कौन सी इबादत साबित है? जी जी क्या सवाल है? आठ ज़िलहिज्जा को जब हमें मीना ले जाया जाए तो सुन्नत से कौन सी इबादत साबित है? आठ ज़िलहिज्जा को जब आप मीना जाएं तो मीना में अगर जो है आपने एहराम बांध लिया है, अगर तमत्तो कर रहे हैं और क्या नाम है
मक्के में अहराम बांध लिया है तो अल्हम्दुलिल्लाह, अगर नहीं बांधे हैं आप तो आप मीना जब जाएंगे तो जवाल से पहले पहले, जोहर से पहले पहले आप क्या करें, अहराम बांध लें। अगर गुस्ल करने का मौका मिल जाए गुस्ल कर लें, लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन कहकर के अहराम बांध लें, और वहां पर जो है पांच वक्त की नमाज पढ़ना मसरून रहता है ज़िलहिज्जा की 8 तारीख को मीना के अंदर, जोहर असर मगरिब इशा और फजर। जी हाँ, फजर पढ़ करके लोग आमतौर से जाते हैं, लेकिन जैसा निज़ाम रहेगा वैसा आपको फॉलो करना पड़ेगा। सुन्नत क्या है, आप कुरान की तलावत कीजिए, जिक्र वहां रहना ही सुन्नत है, वो सवाब का काम है, वहां 8 तारीख को रहना ही सवाब का काम है। तो आप वहां पर जो है कुरान की तलावत कीजिए, जिक्र अज़कार कीजिए, हदीस की किताबें पढ़िए, दीनी गुफ्तगू हो, और इस तरीके से नमाजों की पाबंदी तो हमेशा करना है, और तहज्जुद भी पढ़ें आप तहज्जुद, और इस तरीके से उतर की नमाज है फजर की 2 रकात सुन्नत, उसे भी पढ़ना है। जी हाँ, तो इस तरीके से कीजिए, और ज़्यादा जिक्र अज़कार कीजिए, अल्लाह को याद कीजिए, दुनियावी बातें मत कीजिए। औरतों में बीमारी होती है कि 4 औरतें इकट्ठी होती हैं तो दुनियावी गुफ्तगू करती हैं, उनके कपड़े को देखेंगी, उनके जेवर को देखेंगी, ये चीज़ सही नहीं है। इसके लिए आपके पास पूरी उम्र पड़ी हुई है, आप जो है हज के लिए गए हुए हैं, लिहाजा सब चीज़ें मत कीजिए। मर्द लोग भी जाकर के वहाँ तिजारत की बातें करना शुरू कर देते हैं, मेरे पास फलां बिजनेस है, मेरे पास फलां कंपनी है, मैं फलां मौससे का जिम्मेदार हूँ, ये हूँ ये हूँ, इस तरह की लोग बातें करते हैं। भाई उसके लिए आपके पास पूरी जिंदगी पड़ी हुई है, वहाँ अल्लाह की बात के लिए गए, दुनियावी बातें मत कीजिए, ज्यादा दीनी बातें कीजिए, और इस तरीके से जिक्र अज़कार में, कुरान की तलावत में, इन तमाम चीज़ों में अपने आप को मशगूल रखें, और दुआ करें हमारे लिए भी, हमें भी दुआओं में याद रखें, पूरी उम्मत के लिए दुआ करें, सबके लिए दुआ करें, सऊदी अरब के लिए दुआ करें, सऊदी अरब की पूरी दुनिया दुश्मन बनी हुई है, सब इनके दुश्मन हैं, इनके लिए आप दुआ कीजिए, और बहुत बड़ी दुआ होगी ये। अहाकिम वक्त के लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको जो है सही रास्ते पर कायम रखे, इनकी हिफाज के लिए दुआ कीजिए, पूरी दुनिया इनके खिलाफ है, अपने भी हैं गैर भी हैं, यहूद व नसारा दुश्मनान सब तो ही हैं, अपने जो कलमा पढ़ने वाले लोग हैं वो भी इनके खिलाफ, क्योंकि उनको यहाँ कब्र परस्ती का मौका नहीं मिलता, उर्स बनाने का मौका नहीं मिलता, मजार परस्ती का मौका नहीं मिलता, बिदात और खुराफात करने का मौका नहीं मिलता, उनको एहतजाज करने का मौका नहीं मिलता, जैसे हमारे यहाँ मुजाहरात होते उसका मौका नहीं मिलता। अल्हम्दुलिल्लाह किताब और सुन्नत के मुआफिक ये फैसले करते हैं, और इस तरीके तौहीद और सुन्नत अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर है। कितनी आसानी आप लोगों के लिए, हज के लिए, हाजियों के लिए होती है, आप जाकर के देखेंगे, तो आप इन्हें भी दुआओं में याद रखिए, यहाँ के लोगों को दुआओं में याद रखिए, बहुत बड़ी बहुत बड़ा फर्ज है हमारे ऊपर, समझ लीजिए एक तरह का, कि हम इनके लिए दुआ करें, उनका हक है हमारे ऊपर। इतनी सारी आसानियां आपको मिलेंगी, पहले लोगों की जानें चली जाती थी, लोग माल लूट लिया करते थे, किसी की जान नहीं बच, जब से यह हुकूमत आई है किसी की जान नहीं ली जाती अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी आसानी के साथ लोगों का हज और उमरा होता है, पहले कफन बात करके लोग आते थे। तो आप इनके लिए दुआएं करें, इतनी सारी आसानियां जाकर के देखेंगे, मीना के अंदर, अरफात के अंदर, और मक्के के अंदर, मदीने के अंदर, अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे और आपके लिए करते हैं, अल्लाह की रजा के लिए करते हैं, तो इसलिए इनको भी आप दुआओं में याद रखिए, पूरे मुसलमानों को, उम्मत मुसलमान के लिए सबको दुआओं में याद रखिए, अपने माँ बाप के लिए दुआ कीजिए, हमें दुआओं में याद रखिए, खासतौर से मुझ गुनहगार को, और इस तरीके से सारे भाइयों को, सबको, दोस्तों को, रिश्तेदारों को, सबको दुआओं में याद रखिए। अल्लाह ताला आप लोगों के लिए आसानी फरमाए, अल्लाह ताला आप लोगों के हज को हज मबरूर बनाए, अल्लाह ताला आप लोगों की को हर शर से महफूज रखे, आसानी के साथ अल्लाह ताला आप लोगों के हज को तकमील फरमाए, और अल्लाह रब्बुल आलमीन इस मुमलकत सऊदी अरब की, यहाँ के बादशाहों की, यहाँ के उलमा की, अल्लाह ताला सब की हिफाजत फरमाए, अल्लाह ताला इन्हें और अपने दीन का काम करने की, तौहीद सुन्नत की दुनिया के अंदर नशर व इशात करने की अल्लाह ताला इन्हें और तौफीक दे, आमीन रब्बुल आलमीन। मैं तमाम भाइयों से गुजारिश करूंगा कि जो नंबर दिया गया है, क्योंकि जब हम मीटिंग खत्म करेंगे तो सारी चीजें चले जाएंगी, मैंने शेख का नंबर दिया है, आप लोग उसको कॉपी कर लें, नोट कर लें, और उसके अलावा जो हमारे दावा सेंटर की वेबसाइट के से आप जो शेख के पिछले दुरूस हैं उनको भी हासिल कर सकते हैं, उसकी भी लिंक मैंने शेयर की है, वो भी कॉपी कर लें, और PDF की भी जो मैंने लिंक कॉपी कर दी है आपके आसानी के लिए, आप उन लिंक्स को भी कॉपी कर लें, क्योंकि जब मीटिंग ख़त्म हो जाएगी तो फिर ये सारी चीज़ें गायब हो जाएगी। अगर शेख इजाज़त दें तो फिर अगला सवाल लें। हाँ, और हमारे दावा सेंटर बच्चों की तालीम होती है अल्हम्दुलिल्लाह, तो आप लोगों से गुजारिश है कि जो हज पे जा रहे हैं, जो हमारी बात सुन रहे हैं, अपने बच्चों को हमसे जोड़ें, हम उन्हें तालीम देते हैं, उनकी तरबियत करते हैं, और दीन और तौहीद और सुन्नत, कुरान और हदीसें और दुआएं उनको याद कराते हैं, और हत्तल इम्कान उनकी तरबियत करते हैं दीनी, तो हमें भी मौका दें और इस तरीके से अपने बच्चों को हमारे मदरसे से जोड़ें। जी, अब तो टाइम तकरीबन होने वाला है। जी शेख, ले सवाल है क्या, आखिरी सवाल? अगर जो है नंबर आप लोग नोट कर लें, जो नंबर हमारे फहीम भाई ने शेयर किया है,
जो है वो नंबर आप नोट कर लें, और बाद में भी अगर आपके पास कोई सवाल है तो कभी भी कर सकते हैं, वक्त का ख्याल रखिएगा, ऐसा नहीं रात के 2 बजे फ़ोन कर दें। और इस तरीके से बहरहाल अगर मैं नहीं फ़ोन उठा पा रहा हूँ, बिजी हूँ, तो आप मैसेज कर देंगे व्हाट्सएप पर, मैं इंशाल्लाह जवाब दे दूंगा। मैं बहुत जवाब देता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान है, मेरे पास कनाडा से, ऑस्ट्रेलिया से, और हिंदुस्तान से, और पाकिस्तान से, और इंग्लैंड से, बहुत सारी जगहों से अल्हम्दुलिल्लाह सवाल आते हैं, और मैं कोशिश करता हूँ किताब सुन्नत के मुताबिक जवाब देने की। मैं पहले ग्रुपों के अंदर था, लेकिन बाहर से मेरे पास क्योंकि इंफरादी तौर पर बहुत सारे सवाल आते हैं, इसलिए आजकल मैं ग्रुपों में बहुत कम जवाब दे पाता हूँ, जिसका मुझे अफसोस रहता है। तो इसलिए आप लोग भी मेरे नंबर को नोट कर लें, और इंशाल्लाह किताब सुन्नत की रोशनी में आपको जवाब हम देने की कोशिश करेंगे। अगर नहीं मालूम रहेगा तो कह देंगे मुझे इसका जवाब नहीं मालूम। जी हाँ, जज़ाकुमुल्लाह खैर, अज़ान हो गई है, और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला सबके लिए आसानी फरमाए, सबकी हिफाज़त करे, अल्लाह ताला हम सबको दीन पर, तौहीद पर कायम रखे, सलफ़ सालेहीन के अकीदे और मनहज पर कायम रखे, उसी में हमारे लिए निजात है। यही हमारी दावत है कुरान और हदीस की, कि हम कुरान और हदीस को सलफ़ सालेहीन के अकीदे और उनके मनहज पर समझे, अपनी मनमानी ना समझे किताब सुन्नत को, वरना हम गुमराह हो जाएंगे। सहाबा हैं, ताबईन हैं, तबे ताबईन हैं, उनके नक्शे कदम की पैरवी करें, उनके मुताबिक ज़िंदगी गुजारे, यही हमारी दावत है। हम सबको किताब सुन्नत से जोड़ते हैं, अपने नफ्स से नहीं जोड़ते, अपनी ज़ात से नहीं जोड़ते, कुरान और हदीस से, सलफ़ सालेहीन के अकीदे और मनहज से हम लोगों को जोड़ते हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि आप हमारा साथ दें और हमारे साथ चलें, और इस तरीके से हमारे साथ जुड़ें। जो साइट हमने नशर की है उसके अंदर इंशाल्लाह आपको बहुत सारी दीन की बातें मिलेंगी, इल्मी कोर्सेज मिलेंगे, किताबें मिलेंगी, बयानात मिलेंगे हमारे उलमा के और लोगों के, उनसे आप जुड़ें और उनको जाकर के आप देखें। अल्लाह ताला हम सबको दीन पर कायम रखे, आमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैर, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने मेरी बातों को सुना। अल्लाह ताला आपको भी अजर दे, अल्लाह ताला अपने दीन का इल्म हासिल करने की तौफीक दे, और अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको दीन पर कायम रखे, आमीन। और हमारा नंबर नोट कर लीजिए, और कभी भी आप लोग सवाल कर सकते। जज़ाकुमुल्लाह खैर, वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद वअला आलिही वसहबिही अजमईन, वसलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। जज़ाकअल्लाह खैर शेख। मैं एक और बात हमारे भाइयों बहनों से गुजारिश करना चाह रहा हूँ कि हज के दौरान सिर्फ और सिर्फ हज से मुतालिक सवाल करें शेख को, जाहिर सी बात है बहुत सारे सवाल आएंगे, शेख मसरूफ़ रहेंगे, तो कोशिश कीजिए कि हज के बाद अगर कोई, अगर हज से मुतालिक नहीं है तो हज के बाद सवाल करें, लेकिन इन दिनों में, हज के दिनों में सिर्फ हज से मुतालिक ही सवाल करें शेख से। जज़ाकअल्लाह खैर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। जज़ाकअल्लाह खैर, जज़ाकअल्लाह खैर, अस्सलामु अलैकुम।